गाइस ये मैंने mi.com से यूएसबी केबल मंगाई है और इससे पहले मैं खोल चुका हूँ और ये सबसे सस्ती है गाइस। ये 229 की है, ये 230 रुपये की। और पीछे तो ये बिल है नीचे इनका, लगाता हूँ। गाइस ये देखो, ये इनका बिल है। मैं सैमसंग का यूज़र हूँ और मैं वो सर्विस सेंटर गया था, वो सर्विस सेंटर में पता करने गया था केवल, तो उसका ये 475 बताया था सैमसंग की कोई फास्ट चार्जिंग का। ये भी एम आई की फास्ट चार्जिंग है, लेकिन गाइस ये सिर्फ 230 की ओनली है। गाइस ये देखो आपकी डाटा केबल। देखिए ये 80 सेंटीमीटर की है और ये MRP इसकी 300 लिखी है, लेकिन ये सिर्फ 230 की है। और ये इसकी क्वालिटी है गाइस, क्वालिटी ठीक ठाक है, जो सर्विस सेंटर में थी उससे तो अच्छी है ये। 230 रुपये की।